मैं आज आपको बताने वाला हूँ मोबाइल में रिंगटोन कैसे चेंज किया जाता है। उसके लिए आपको सेटिंग को खोलना है, उसका नीचे आना है या वॉल में लिखा लोगों से टीपना है। उसके बाद आपको इनकमिंग कॉल रिंगटोन में आना है, करना है कस्टम रिंगटोन्स को टीपना है। जैसे आपको मुझे ये लगा कि मैं इसे टीपूँगा और इसे लगा दिया तो मेरा ये रिंगटोन लग चुका है, चाहे तो देख सकते हैं। मुझे नहीं लगाना है, मुझे तो ये वाला पसंद है, मैं ये लगा रहा हूँ। और से अपना वाला लगा सकते हो। और इसमें आपको रिंगटोन डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आप जानना चाहते हो रिंगटोन कैसे डाउनलोड किया जाता है तो कमेंट में करना, मैं बता दूँगा।